जिस घर से परिंदों, जानवरों और चींटियों को खाना मिलता रहे, उस घर में रिज़्क की कभी कमी नहीं हो सकती। अगर आपको इस बात पे यकीन नहीं है तो आप तजुर्बा करके देख लें। आप अपने घर की छत पे जानवरों के लिए, परिंदों के लिए खाना, दाना पानी डाल के देखा करें। जब जानवर और परिंदे आपके घर की छत से दाना पानी खाएंगे, खाना खाएंगे, तो अल्लाह ताला आपके घर के रिज़्क में इतनी ज़्यादा बरकत अता करेगा, आपके रिज़्क को इतना बढ़ा देगा कि आपकी सोच भी नहीं होगी।